पापा मैं इससे शादी करना चाहता हूँ। लेकिन बेटा ये तेरे से बहुत बड़ी है। पापा ये, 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 बड़ी है। पापा ये। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। तुम्हारे जो भी सपने हैं पूरे हो जाएंगे, लेकिन तुम्हें मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक करना होगा और बेटे चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिख दो। पापा क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा।